गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। आज हम देखेंगे ओमेगा लैब मशीन के क्लच में आवाज़ आ रही थी हमारे यहाँ। तो आज हम उसको ओपन करेंगे और चेक करेंगे कि इसके अंदर क्या प्रॉब्लम है। तो हमने इसको निकालना चालू कर दिया है। सबसे पहले तो हमने इसका प्लंजर निकाला जिससे एयर आती है। ये एक्चुअली न्यूमेटिक टाइप का क्लच है। तो इसका ऑपरेशन वाला पार्ट हम निकाल रहे हैं अभी। नायलॉन हैमर का यूज करके इसको हम निकाल रहे हैं धीरे धीरे घुमा के। और डिसएंगेज होता है, ये प्रॉपर एंगेज नहीं हो पा रहा है, इस वजह से इसमें आवाज़ आ रही है। तो अभी हम इसको निकाल रहे हैं। थोड़ा सा इसमें WD-40 लगाएंगे ताकि ये स्मूथली बाहर निकल आए। अब इसको दोबारा से हम घुमा घुमा के निकाल रहे हैं। देखें थोड़ा सा ही निकल आया है बाहर। और घुमाते हैं और निकाल रहे हैं। अभी ये प्रॉपर बाहर निकला नहीं है। अभी हम दूसरा टूल का यूज करके इसको निकाल रहे हैं बाहर, ताकि देख सकें कि आवाज कहाँ से आ रही है। इस पर ज़्यादा फोर्सफुली हैमर का यूज नहीं कर सकते क्योंकि यह बहुत डेलिकेट मटेरियल होता है। देखें आप, थोड़ा ये बाहर निकल आया है। एकदम जेंटली इस पे फोर्स अप्लाई करना पड़ता है, अदरवाइज ये डैमेज हो सकता है। तो इस बात का ध्यान रखें। अभी देखिए स्मूथली बाहर आ गया है। अब हम इस पे जो सिम लगती हैं और जो सपोर्ट रोल लगता है उसको निकाल रहे हैं। ये देखिए सिम निकाल रहे हैं। टोटल 6 सिम लगती हैं इसमें। पहले तो इसकी की निकाल रहे हैं। सॉफ्ट की निकाल लिया हमने। अब इसकी सिम निकाल रहे हैं। सिम की कंडीशन तो ठीक लगती है। स्क्रू ड्राइवर की मदद से हम इसका रोल निकाल रहे हैं जो कि सिम को सपोर्ट देता है। रोल एकदम फ्री है। बेस प्लेट में कोई प्रॉब्लम नहीं है। थोड़ा इसको क्लीन भी करना है। सा WD-40 फिर हम इसकी बेस प्लेट पे लगाएंगे और इसको थोड़ा सा क्लीन भी कर लेंगे।
अभी हम थोड़ा क्लच चेक करेंगे इसका, क्लच में क्या प्रॉब्लम है। और हमने पाया कि इसका एक ये बोल्ट थोड़ा सा लूज़ हो गया चलते चलते, जो कि बेस प्लेट के साथ टच हो रहा था और इसके कारण ही आवाज़ आ रही थी। तो इसको हम टाइट करेंगे, लॉक टाइट लगाएंगे। शाफ्ट की कील लग रही है अभी। सिम हमने लगा दी है, बेस प्लेट हमने लगा दी है। अब क्लच हम लगा रहे हैं। अभी ये प्रॉपर एंगेज और डिसएंगेज होगा। ये देखिए ये प्रॉपर, इससे पहले जो गैप दिख रहा था वो गैप दिखना बंद हो गया है। इसका रोलर लगाया, अब इसका नट हम टाइट कर रहे हैं, जो कि 32 के स्पैनर से टाइट होता है। क्लच को सेट कर दिया गया है, नट को टाइट कर दिया गया है। अब हम एक्चुएटर लगा रहे हैं, जो कि क्लच को एयर पास ऑन करेगा। क्लच को लगाने के बाद, एक्चुएटर को लगाने के बाद हम इसको पाइप के द्वारा कनेक्ट कर देंगे। इसमें ऑलरेडी एक पुश फिट लगी होती है, जिसमें कि पाइप फिक्स हो जाता है। पाइप देखिए हमने लगा दिया है। अब इसके सेंसर की प्लेट और सेंसर लगाना है, जो कि हमारा नेक्स्ट स्टेप होगा। इसके बेल्ट भी निकाल दिए गए थे पहले, ताकि क्लच पे कोई एक्सेसिव लोड ना रहे। तो पहले हम इसके बेल्ट चढ़ा देते हैं। बेल्ट प्रॉपर चढ़ चुका है। अब हम इसकी सेंसर की प्लेट को टाइट कर रहे हैं। ये क्लच का आउटपुट देता है। कि क्लच एंगेज कंडीशन में है या डिसएंगेज कंडीशन में।
चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। और कोई सजेशन हो तो कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिए। देखिए सेंसर को हमने टाइट कर दिया है और इसकी प्लेट को भी टाइट कर दिया है। अब हम मशीन को स्टार्ट कर दिया है और देखिए कोई भी इसमें अभी आवाज़ नहीं आ रही है। मशीन अभी प्रॉपर चल रही है। आपको यदि हमारे वीडियो पसंद आ रहे हैं तो हमारी वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही।